पेन है? तो मैंने कहा मुझे बैक पेन हो रहा है काफ़ी। तो उन्होंने मुझे बोला कि आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको थायराइड की मेडिसिन जो डॉक्टर ने दी है रोज़ाना खानी 6 वीक्स प्रेग्नेंट में फीटल पोल आ रखा था, सैक बना हुआ था, बट हार्ट बीट नहीं थी। तो मैंने ये बहुत बड़ी गलती करी थी, बट क्योंकि मेरी अर्ली प्रेगनेंसी थी। आज हमारे साथ हमारी गेस्ट है सपना सिंह, जो कि 36 वीक्स प्रेग्नेंट है। मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन। थैंक यू। तो आइए आज उनसे सुनते हैं कि उन्होंने अपनी प्रेगनेंसी में क्या क्या दिक्कतें फेस की, कैसे कैसे उन स्ट्रगल, उन चैलेंजेस से डील किया। तो सपना, पहले मुझे आप ये बताइए कि आपने सबसे पहले कब सोचा कि अब मुझे अपनी प्रेगनेंसी प्लान करनी चाहिए? शादी के 2 साल बाद 2020 के एंड में आई गॉट टू नो कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। तो जब आपने प्लान किया तो उसके कितना टाइम बाद आपने कंसीव किया, मतलब आपको बेसिकली कितना टाइम लगा? मुझे एक्चुअली कंसीव करने में टाइम नहीं लगा। जब मैंने प्लान किया था उसके मेरे ख्याल से 1 मंथ के विथिन ही मैंने कंसीव कर लिया था। कंसीव करने में कभी कोई दिक्कत नहीं हुई। इट मीन्स कंसीव करने में आपको कभी कोई इशू नहीं आया? नहीं। ओके, तो प्रॉब्लम कहाँ हुई फिर? प्रॉब्लम ये थी कि मुझे मिसकैरेज हो गया था। मुझे जिस दिन पता चला, मैंने यूपीटी किया था, यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट जो घर पे करते हैं, मैंने किया तो मुझे पता चला कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। और उसी दिन उसी टाइम हम डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर ने मुझसे पूछा था कि सिम्टम्स क्या है। सच मुझे कोई सिम्टम्स थे ही नहीं, बस मुझे बैक पेन हो रहा था। तो मैंने उनको बोला, उन्होंने कहा कहीं पेन है? तो मैंने कहा मुझे बैक पेन हो रहा है काफ़ी। तो उन्होंने मुझे बोला कि ये सिम्टम अच्छा नहीं है और आप आज ही अल्ट्रासाउंड करवाओ। तो जब मैंने अल्ट्रासाउंड करवाया तो पता चला मैं 6 वीक्स प्रेग्नेंट हूँ। बट 6 वीक्स प्रेग्नेंट में फीटल पोल आ रखा था, सैक बना हुआ था, बट हार्ट बीट नहीं थी। तो डॉक्टर ने फिर मुझे बोला कि मुझे 10 डेज़ का और वेट करना चाहिए और 10 डेज़ के बाद पता लगेगा कि हार्ट बीट आ रही है या नहीं आ रही। मैंने 10 डेज़ भी वेट किया था बट हार्ट बीट नहीं है। तो आप गायनी के पास गई थी कि डॉक्टर के पास? मैं जिस दिन पता चला था उस दिन एक्चुअली एक हमारी आप कह लो कि जान पहचान की डॉक्टर थी, उनके पास गई थी। बट जैसे उन्होंने मेरा सिम्टम सुना था और पता चला हार्ट बीट नहीं आई, उन्होंने मुझे तुरंत ही गायनी के पास रेफ़र कर दिया था। उसके बाद जो 10 डेज़ का मैंने वेट किया था वो एक्चुअली गायनी के कहने पर ही किया था। और उसके बाद जब हार्ट बीट नहीं आई और तो मैंने 1 हफ़्ते और वेट किया था। वो सब गायनी ने बताया था तो मैंने किया था। तो आपको लगा नहीं कि आपको किसी और से भी फॉलोअप लेना चाहिए? पहली प्रेगनेंसी थी और हाँ, दिख ही रहा था साफ साफ कि हार्ट बीट नहीं आई है। तो मैं 2 डॉक्टर्स के पास ऑलरेडी जा चुकी थी, तो मैं कर ही रही थी, मतलब क्लियर था कि नहीं, अब अबॉर्शन हो गया है। और ओके, रेडियोलॉजिस्ट भी बता ही देते हैं आपको जब हो जाता है, तो उन्होंने भी कंफर्म कर दिया था, डॉक्टर्स ने भी कंफर्म कर दिया था। तो अनफॉर्चुनेटली वो पता चल ही गया था। तो इसका मतलब है कि आपकी जो फर्स्ट प्रेगनेंसी में जो भी ये प्रॉब्लम आई उसका रूट कॉज आपको नहीं पता था? नहीं, मुझे कोई रूट कॉज नहीं पता था। जब मेरा अबॉर्शन हो गया फर्स्ट वाला, उसके बाद जब मैं डॉक्टर के पास गई फॉलोअप के लिए तो उन्होंने मुझे मेडिसिन दी थी, जिससे उन्होंने कहा था कि जिसे आप कहते हो सफाई हो जाएगी बेबी की, बेबी निकल जाएगा। वो अबॉर्शन हुआ, सफाई हुई, उसके बाद 15 दिन बाद मुझे बुलाया था। अनफॉर्चुनेटली मैं उनके पास जा नहीं पाई क्योंकि मुझे तबीयत मेरी ख़राब हो गई थी। तो मैं उस टाइम पीरियड के दौरान एक मेरे घर के पास ही कोई हॉस्पिटल था जहाँ से मैं बेसिकली करवा रही थी अपना अल्ट्रासाउंड। उन्होंने मुझे बोला कि आपको इन्फेक्शन हो गया है, ये हो गया है, वो हो गया है, ऐसे करके मुझे बहुत ज़्यादा डरा दिया। और डराने के बाद मुझे लगा कि शायद चीज़ें बिगड़ गई हैं। मेरी फ़र्स्ट प्रेगनेंसी थी, ना मुझे पता नहीं था और इतना मैंने किसी से बात भी नहीं की थी कि मिसकैरेज हो गया था। यूजुअली हम लोग शेयर नहीं करते हैं, अनफॉर्चुनेटली हम लोग शेयर नहीं करते हैं। मैंने किसी से शेयर भी नहीं किया था, तो मैं उन्हीं डॉक्टर के पास चली गई और उन्होंने मेरा DNC कर दिया था। ओके। तो DNC करने के बाद जब मेरी फ़र्स्ट अबॉर्शन हो गया, DNC हो गया, तो जब मैं डॉक्टर के पास गई तब मैंने उनसे एक्चुअली ये पूछा था कि ये क्यों हुआ मेरे साथ। तो उन्होंने मुझे ये बोला था कि ऐसा हो जाता है कई बार। मतलब जो लाइन उन्होंने मुझे समझाई वो उन्होंने ये समझाई थी, कई बार रैंडमली भगवान ही आपको नहीं दे रहा होता है, फल हर पेड़ के हर ब्रांच पे नहीं लगता है, ऐसे करके उन्होंने मुझे समझाया था। तो आई वाज लाइक ठीक है, चलो ये हो गया होगा। तो मुझे फ़र्स्ट प्रेगनेंसी में कोई आइडिया नहीं था कि मुझे क्या प्रॉब्लम है। फिर आपको कब लगा कि अब मुझे इसके बाद अब सेकेंड प्रेगनेंसी प्लान करनी चाहिए?
मैंने 6 महीने का गैप लिया था, उसके बाद मैंने सेकंड प्रेगनेंसी प्लान की थी। 6 महीने के गैप में सेकंड टाइम मैं प्रेग्नेंट हुई। अगेन मुझे प्रॉब्लम नहीं हुई कंसीव करने में। विथिन 1 मंथ या मेरे ख्याल से 1.5 मंथ में ही मैंने जब भी सोचा कि मुझे प्लान करना है तो मैंने कंसीव कर लिया था। अनफॉर्चुनेटली वो भी मिसकैरेज रहा मुझे। ये मतलब आपको डॉक्टर ने बोला था कि आपको 6 मंथ्स वेट करना है, या फिर खुद से आपने अपने आप से डिसाइड किया था? ऑनेस्टली बोलूँ तो मैंने गूगल किया था। और हाँ, गूगल में लिखा था कि जब भी आप मेंटली प्रिपेयर हो या कुछ ऐसा है तो आप प्लान कर सकते हो। 6 मंथ्स जब एक मिसकैरेज हो जाता है किसी भी फीमेल का, तो मुझे ऐसा लगता है कि वो बहुत और डेस्परेट हो जाती है बेबी के लिए। तो मैं बहुत ज़्यादा डेस्परेट हो गई थी, तो मुझे लग रहा था एक बार ख़त्म हो गया, नई शुरुआत करते हैं। तो डेस्परेट थी मैं इतनी ज़्यादा कि मैंने 6 मंथ्स ही वेट किया। ऐसा मैंने कुछ डॉक्टर से पूछा नहीं था, और डॉक्टर ने मुझे रोका भी नहीं था, मतलब ऐसा कुछ बोला नहीं कि वेट करो या कुछ ऐसा। तो आपकी सेकंड प्रेगनेंसी में क्या प्रॉब्लम्स आए? जब मैं सेकंड टाइम प्रेग्नेंट हुई, क्योंकि मुझे फ़र्स्ट टाइम ऐसे बोला था ऐसा कोई इशू नहीं हो सकता है, कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपके साथ इशू हो, तो मैंने सेकंड टाइम बिना मतलब किसी प्रॉब्लम को फेस किए हुए कंसीव करा। और कंसीव करने के बाद भी सेम जो मेरे साथ फर्स्ट प्रेगनेंसी में हुआ वही मेरी सेकंड प्रेगनेंसी में आया हुआ। और इस बार तो फीटल पोल भी नहीं था, सिर्फ सैक बना हुआ था। अगेन उन्होंने मुझे 10 दिन वेट करने के लिए बोला। 6 वीक्स की प्रेगनेंसी थी दोबारा, जिसमें 6 वीक्स से आगे नहीं बढ़ रही थी, सैक बढ़ रहा था मेरा। बट 10 दिन वेट करने के बाद उन्होंने मुझे बोला कि अभी भी हार्ट बीट नहीं आई है, अगेन ये अबॉर्शन ही है। तो इसके अलावा और कोई मतलब प्रॉब्लम थी जो फीमेल्स को होती है? ऐसा किसी की दवाई अगर आपको चल रही हो एक्स्ट्रा? जो मुझे थायराइड था, शादी के 1 साल बाद मुझे पता चला था कि मुझे थायराइड है। और मुझे PCOS का पता चला था कि मुझे PCOS और थायराइड है। बट मुझे ऐसा कभी बताया नहीं गया कि ये इश्यूज़ थे मेरे मिसकैरेज को लेकर। ओके, और इसकी आप दवाइयाँ रेगुलर बेस पे खा रही थी? नहीं, दिस वाज द मिस्टेक जो मैंने की थी, जिसके लिए मुझे बहुत डांट भी पड़ी थी। PCOS की दवाई मैंने ओवा केयर एक टाइम तक ली थी, और उसके बाद जब मुझसे डॉक्टर ने पूछा था कि क्या आप ट्राई करना चाहते हो, कंसीव करना चाहते हो, तो मैं प्लान कर रहे हो, तब उन्होंने रोक दी थी। बट मैंने जो सबसे बड़ी मिस्टेक की थी वो ये की थी कि मैं थायराइड की दवाई नहीं खा रही थी एक टाइम तक, क्योंकि उसकी दवाई रोज़ खानी होती है। हाँ, उसकी दवाई रोज़ खानी होती है। तो मुझे एक और इशू हो गया था GERD का कुछ करके, तो उसकी वजह से मैं बहुत मेडिसिन खा रही थी, और उस वजह से मैंने गलती करके थायराइड की मेडिसिन रोक दी थी। और मेरा थायराइड काफ़ी बढ़ा हुआ था, 8 कुछ था मेरा, 8.5 या कुछ करके था, जो कि बहुत हाई है। तो मैं नहीं खा रही थी। और जब मैं सेकंड टाइम प्रेग्नेंट हुई तो डॉक्टर ने जब थायराइड का टेस्ट करवाया, उन्हें पता चला कि मेरा इतना हाई आ रखा है। तो मैंने बहुत डांट खाई थी, क्योंकि मैं मेडिसिन नहीं खा रही थी। और तब क्योंकि मैं प्रेग्नेंट थी उस दौरान, और थायराइड की वजह से बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन आ जाते हैं बच्चे के अंदर, जो मुझे डॉक्टर ने समझाया, तो तुरंत ही उन्होंने मुझे हाई डोज लिख दिया। और थायरोनॉन 75 mg में ले रही थी, मतलब उस टाइम पे मैंने शुरू किया जब मैं 6 वीक्स प्रेग्नेंट थी सेकेंड टाइम, और तब से अभी तक मैं ले रही हूँ डेली। मतलब इसका मतलब ये है कि अगर आपको थायराइड है या आपको PCOS है, तो तब भी आप अच्छे से प्रेगनेंसी प्लान कर सकते हैं और कंसीव कर सकते हैं। बट हाँ, ये है कि आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको थायराइड की मेडिसिन जो डॉक्टर ने दी है रोज़ाना खानी है। हाँ, वो स्किप नहीं करनी चाहिए, और वो बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी चाहिए। और मैंने ये बहुत बड़ी गलती करी थी। बट क्योंकि मेरी अर्ली प्रेगनेंसी थी, तो डॉक्टर ने मुझे बोला क्योंकि अर्ली प्रेगनेंसी है तो भी हम कंट्रोल कर सकते हैं, बट आज के बाद कभी भी थायराइड की मेडिसिन स्किप मत करना। बट अनफॉर्चुनेटली मेरा मिसकैरेज हो गया था। ओके, फर्स्ट प्रेगनेंसी में जो हुआ, फिर सेकंड प्रेगनेंसी में भी आपका मिसकैरेज हुआ, तो डॉक्टर ने कुछ ऐसा बोला कि चलो कुछ एडिशनल टेस्ट करवाते हैं, कुछ ऐसा करवाते हैं, एटलीस्ट रूट कॉज पता करने की कोशिश करते हैं?
हाँ, फॉर्चुनेटली मुझे अच्छे डॉक्टर मिले थे। तो जब मेरा फर्स्ट इवन दो उन्होंने मुझे समझा दिया था कि कई बार ये ऐसे रैंडमली हो जाता है, पर सेकंड प्रेगनेंसी के से पहले उन्होंने मेरा कुछ मेरे और मेरे हस्बैंड के कुछ टेस्ट करवाए थे, जिसमें से क्रिप्टो करके एक टेस्ट होता है जिसमें क्रोमोसोम्स होते हैं, वो पता लगाते हैं हस्बैंड और वाइफ के। तो वो मेरा टेस्ट हुआ था और वो बिल्कुल ठीक था। मेरे हस्बैंड और मेरे दोनों के ये क्रोमोसोम बिल्कुल एक्यूरेट थे। वो एक्चुअली जानने की कोशिश करते हैं कि कोई जेनेटिक डिसऑर्डर तो नहीं है हस्बैंड और वाइफ में। तो वो मेरे टेस्ट हुए थे जो कि ठीक थे। तो उन्होंने फिर आगे बोला कि अब आप ट्राई कर सकते हो। तब मैंने सेकंड प्रेगनेंसी ट्राई की थी और बट एज आई एम मैंशनिंग अगेन एंड अगेन, पर सेकंड टाइम भी फिर भी मिसकैरेज हो गया। उसके बाद जब मिसकैरेज हो गया तो उन्होंने मुझे बोला कि अब हम लोग आपके इंजेक्शंस शुरू करेंगे जब तुम थर्ड टाइम कंसीव करोगी। तो सेकंड मिसकैरेज हुआ मुझे, उन्होंने मुझे मेडिसिन लिखी दोबारा और मेडिसिन खाने के बाद मेरा अबॉर्शन हो गया। अबॉर्शन होने के बाद मैंने दोबारा 6 महीने का टाइम लिया और 6 महीने बाद मैं तीसरे टाइम प्रेग्नेंट हुई। और इस बार उन्होंने बोला था कि वो इंजेक्शन शुरू करेंगे। मतलब आपके जितने भी टेस्ट हुए उसमें कभी कुछ आया नहीं, कभी कुछ पता नहीं चला कि कोई आपके हस्बैंड को प्रॉब्लम है या आपको प्रॉब्लम है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी? टिल सेकेंड प्रेगनेंसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी। जब मैंने थर्ड टाइम मैं प्रेग्नेंट हुई, अगेन सेम स्टोरी मेरे साथ रिपीट हुई। जबकि द डे वी गॉट टू नो कि हम प्रेग्नेंट हैं और मैंने जाके डॉक्टर को इन्फॉर्म करा, ये एक्चुअली थर्ड टाइम जब मैं प्रेग्नेंट हुई थी, ये भी बड़ा वियर्ड वे में प्रेग्नेंट हुई थी मैं, क्योंकि PCOS है और मैं कुछ ड्यू टू सम पर्सनल इश्यूज़ मैं थोड़ा स्ट्रेस पे थी। मुझे 2.5-3 महीने पीरियड्स नहीं हुए थे। तो मैं डॉक्टर के पास एक्चुअली पीरियड्स के लिए बोलने गई थी कि मुझे नहीं हो रहे हैं, और उन्होंने मुझे मेडिसिन लिख के दी थी और उन्होंने कहा था कि विथिन 10 to 15 डेज़ तुम्हें पीरियड्स हो जाएंगे। तो 15 डेज़ के बाद भी पीरियड्स नहीं हुए मुझे, और जब मैं डॉक्टर के पास गई तो उन्होंने बोला कि हम ऐसी दवाई दोबारा मेंशन नहीं कर सकते, हमें जानना पड़ेगा कि आप प्रेग्नेंट हो या नहीं हो। तो मेरे लिए बड़ा वियर्ड था जानना, क्योंकि मुझे ऐसा लगता, मतलब हमें मेडिकल इतनी नॉलेज नहीं होती, और मेरे लिए ये था कि अगर मुझे 3 महीने पीरियड्स ही नहीं होते, हाउ कुड आई गेट प्रेग्नेंट। बट जब उन्होंने बीटा STG का टेस्ट करवाया, कोई UPT नहीं करा, बीटा STG का उन्होंने टेस्ट करवाया टू नो कि मैं प्रेग्नेंट हुई नहीं, उसका वैल्यू काफ़ी हाई था एंड डॉक्टर गॉट टू नो कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। द डे शी टोल्ड मी कि हाँ प्रेग्नेंट हूँ, उसी दिन से उन्होंने मेरे इंजेक्शन शुरू कर दिए थे। वो जो इंजेक्शन था वो मुझे डेली लेना था। और ये इंजेक्शन किस लिए लगते थे आपको? एक्चुअली थर्ड प्रेगनेंसी में मुझे कोई आइडिया ही नहीं था कि एक इंजेक्शन किस लिए लग रहा है। और आपने मुझे पूछा था? नहीं, मैंने पूछा भी नहीं था, कि उन्होंने मुझे बोला था कि इंजेक्शन लगने हैं। ये डेली आपको इंजेक्शन लेने होते थे? और कब तक आपको लेने के लिए बोलते थे? ये चलने वाले पूरे प्रेगनेंसी थे। बट दोबारा तीसरे टाइम पे भी मुझे मिसकैरेज हो गया था इंजेक्शन लेने के बावजूद भी। हाँ, इंजेक्शन लेने के बावजूद। कितने टाइम तक आपने वो इंजेक्शन लिए थे? मैंने ऑलमोस्ट 1 महीना वो इंजेक्शन लिए थे, क्योंकि मैं फिर से 6 to 7 वीक्स प्रेग्नेंट थी, और इस बार भी सैक ही बना हुआ था, फीटल पोल भी नहीं था, हार्ट बीट नहीं था। तो मेरी प्रेगनेंसी में अगर आप देखोगे 3 मिसकैरेजेस में जो इशू था, जो डॉक्टर मेरे से बार बार पूछते थे, कहते थे हार्ट बीट नहीं आ रही। तो मेन इशू था कि मेरे बेबी का हार्ट बीट नहीं आता था, वो बनता ही नहीं था। तो ये इशू था। तो जब मेरी थर्ड प्रेगनेंसी में मुझे अनाउंस कर दिया गया कि इस बार भी मिसकैरेज है और इंजेक्शन लेने के बावजूद मिसकैरेज है, तो उन्होंने मुझे फाइनली ये बोला कि अब हमें आपका दवाई से नहीं करना पड़ेगा। उन्होंने बेसिकली मुझे गंगाराम हॉस्पिटल भेजा काउंसलिंग के लिए, जहाँ पे जेनेटिक चीज़ों की काउंसलिंग होती है। तो मैं एशियन में दिखा रही थी, जो विच इज़ इन फरीदाबाद। तो उन्होंने मुझे काउंसलिंग के लिए गंगाराम भेजा, और जब मैं गंगाराम गई और मैंने अपनी पूरी स्टोरी बताई कि ऐसा ऐसा है, तो उन्होंने मुझे ये सजेस्ट किया कि अब हम क्या करेंगे, अब हम आपका जो बेबी है अंदर जो सैक बना हुआ है उसका कुछ पार्ट लेंगे और उसका टेस्ट करवाएंगे कि आखिर इशू क्या है इस बार, क्योंकि तुम इंजेक्शन ले रहे थे। और उन्होंने मुझे बोला कि आपको DNA करवाना पड़ेगा।